जय हिंद। आज हम लोग जानने वाले हैं जेडेक्स सिरप के बारे में। ये ड्राई कफ के लिए बहुत बेहतरीन है और ये क्विक रिलीफ करता है। आप बहुत सारा सिरप खा के देख लिए, इस मौसम में सूखा खांसी बहुत ज़्यादा होता है, आप बहुत ज़्यादा कफ सिरप पी के देख लिए, नहीं आराम हो रहा है, तो इसको ज़रूर आजमाएं। ये बहुत ही बेहतरीन काम करता है। इसमें कंपोजिशन की बात करें तो इसमें डेक्सामेथासोन 10 mg और क्लोरफेनामिन 2 mg है और ये डॉक्टर रेड्डी कंपनी द्वारा बनाया जाता है। इसकी प्राइस की बात करें तो 158 रुपये के आसपास आता है। आप जानते हैं किनको नहीं लेना चाहिए, शुगर पेशेंट है तो इनको नहीं लेना चाहिए। इसके लिए आता है जेडेक्स एसएफ, शुगर फ्री कफ सिरप आता है उनके लिए। आशा करता हूँ आपको मेरी जानकारी अच्छा लगा हो। यूं ही हेल्थ और मेडिसिन से रिलेटेड जानकारी के हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें। स्वस्थ रहें, मस्त रहें। जय।